नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जुगनू। आप देख रहे हैं मोर अप जीरो। दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल मोर अप जीरो पे। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसमें आपको मतलब डीडी फ्री की डिश में कोई भी प्रॉब्लम हो, जैसे साउंड से रिलेटेड हो या और कोई प्रॉब्लम हो, उसके बारे में मैं बताने वाला हूं। दोस्तों आपको मैंने बताया था कि कैसे चेक करते हैं हम डीडी फ्री डिश के जो कार्ड होता है, सप्लाई होता है, उसके बारे में मैंने पहले वीडियो दे चुका हूं मैं। और अब इसमें आपको बताऊंगा कि साउंड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो, पिक्चर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो कहां से सोल्व किया जाता है, क्या उसमें प्रॉब्लम हो सकती है, क्या चेंज करना पड़ता है। देखिए दोस्तों, ये हमारे पास कार्ड है, ये हमने सप्लाई में लगा रखा है और ये देखिए ऑन है। आपको रेड कलर में एलईडी दिख ही रही होगी। तो दोस्तों हमारा ये कार्ड ऑन है, इसमें मतलब ऑन प्रॉब्लम नहीं है। तो इसकी हमें जो साउंड प्रॉब्लम है वो सोल्व करनी है। उसके बारे में क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये हमारी जो हम ऑडियो वीडियो की लीड लगाते हैं, इसके पीछे एक आईसी होती है। ये हमारी जो वॉल्यूम आईसी होती है, इस वॉल्यूम आईसी में हम वोल्टेज चेक कर रहे हैं 15, ये 6.5, ये 12, मतलब इनपुट में भी सेम वोल्टेज आ रही है और आउटपुट में भी सेम वोल्टेज आ रही है। तो सेम वोल्टेज हमारी लगभग 12, 13, 15 ऐसे 1, 2 में 8 आ रही है। तो ये 4 पिन की आईसी होती है, इसमें लगभग सभी में 7.8 ही वोल्टेज आती है। जो इनपुट वोल्टेज होती है वो 15 वोल्टेज होती है। तो अभी देखते हैं हम इसको रिमूव करके। मैंने देखी दोस्तों, ये अभी रिमूव करनी है। तो रिमूव मैंने इसको करने के लिए सोल्डरिंग करूँगा मैं इसके अंदर, या आप कोई भी और दूसरे मेथड से कर सकते हैं। हमारे पास ये देखिए दूसरा कार्ड है, इसकी भी हम वॉल्यूम आईसी निकाल लेंगे और दूसरे वॉल्यूम आईसी निकाल के इसकी वॉल्यूम आईसी डाल देंगे। क्योंकि दोस्तों हमारे पास ये ज़्यादातर नो तो मिलती ही नहीं है। 45 आप 58 देख सकते 0। हैं सेम नंबर की होनी ज़रूरी है, लेकिन ज़्यादातर में सेम ही होती। देखिए दोस्तों, अभी मैंने ये रिमूव कर दी है। आप किसी भी सहायता से रिमूव कर सकते हैं, जैसे कि आप एयर गन से भी कर सकते हो, एयर गन से, या फिर आप कोई भी जैसे हम सोल्डरिंग करके चारों पिनों को इकट्ठा जोड़ के करते हैं, वैसे भी कर सकते हैं। और मैं अगली वीडियो में आपको एक ऐसी वीडियो बताऊंगा दोस्तों, अगर आपके पास एयर गन नहीं है या और कुछ नहीं है तो आप कैसे रिमूव करें। ये देखिए दोस्तों, मैंने उसको लगा भी दिया है। और आप इससे थिनर से नहीं, आप ऐसा कीजिएगा पेट्रोल से साफ़ किया करो, क्योंकि थिनर हमारा ज़्यादा मतलब ऐसा लगा लीजिए ज़्यादा तेज़ होता है, जिसकी वजह से कोई प्रिंट की जो हमारी जो ये होती है कि ऊपर ये लेयर ही लगी होती है पेंट की, ये भी उखड़ सकती है, क्योंकि वो डिसॉल्व कर देता है इनको। अभी हम चेक करके बताते हैं दोस्तों इसमें कितनी वोल्टेज फ़िलहाल आ रही है। ये देखिए दोस्तों, हमारी ये जो सप्लाई है हमने दोबारा लगा दी है। और ये देखिए दोस्तों, जो हमारी फर्स्ट पिन है उस पे तो हमें देखना है। सबसे पहले देखिए सेकंड पिन पे 7, तीसरी पे भी 7 और एक ग्राउंड होती है, और ये स्टार्टिंग वाली पे भी 7। ये अभी इधर से इनपुट वॉल्यूम आती है, ये इनपुट वॉल्यूम नहीं, इनपुट जो वोल्टेज आती है वो देख सकते हैं आप इधर से कितनी वोल्टेज आनी चाहिए, कितनी। ये भी ठीक है, लगभग ये सभी ठीक है। मतलब पहले आप देख रहे थे 15 के आसपास थी, अभी हमारी 7-8 के आसपास होनी चाहिए। ये एक जो इनपुट करती है वो 15 होनी चाहिए, वो हमारी ठीक है। तो दोस्तों ये आप जो देख रहे हैं कि डीडी फ्री का डिश बिल्कुल सोल्व हो गया है। अभी मैं इसको टीवी के अंदर लगा के देखता हूँ। ये देखिए हमारा टीवी के अंदर चल गया है। वॉल्यूम आपको सुनाई दे रही होगी, वॉल्यूम अभी इसकी ठीक हो गई है। मैंने ये वॉल्यूम कम कर रखी थी, इसलिए आपको कम सुनाई दे रहा हो। अगर ये प्रॉब्लम होगी तो वॉल्यूम बिल्कुल ही नहीं सुनाई देगी। तो दोस्तों अभी जो हमारी समस्या थी वो सोल्व हो चुकी है। आज मैं आपको एक और टॉपिक के बारे में बताता हूँ कि आप सोल्डरिंग कैसे करें। मैं अगली वीडियो में इसको सोल्डरिंग करके बताऊँगा कि कैसे सोल्डरिंग करते हैं, कि मतलब कितने मेथड से हम सोल्डरिंग कर सकते हैं अलग अलग पीसीबी में, क्या कैसी सोल्डरिंग ठीक रहेगी। और दोस्तों अगर आपके पास एयर गन नहीं है, हॉट एयर गन नहीं है, या फिर आपके पास जो हमारा जो ये
सोल्डरिंग के लिए एक और पैनल आता है, जैसे कि मतलब ऐसा लगा लीजिए लाइटर ही आता है, वो भी नहीं है। लाइटर इनमें ज़्यादातर यूज नहीं होता, बड़े कंपोनेंट में होता है यूज। या फिर आपके पास पुल भी आता है, एक सोल्डरिंग पुल, अगर वो नहीं है तो आप इसके साथ कैसे करें। आप बिल्कुल देसी जुगाड़ से, आप बिल्कुल 1 रुपये भी वेस्ट किए बगैर आपके घर में भी सब कुछ लगभग मिल सकता है उसका रिलेटेड। और सोल्डरिंग भी 100% ठीक होगी अगर आप थोड़ी सावधानी के साथ करेंगे तो। और उसके अंदर कुछ भी नुकसान नहीं होता, सिर्फ़ और सिर्फ आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है, ना कि ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब उससे कुछ गलत हो जाएगा, एयर गन नहीं होगी। हाँ, ये ज़रूरी है कि हमारी पास पीसीबी कौन सी है, वो डिपेंड करती है। तो दोस्तों अगली वीडियो में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, तो कृपया करके हमारे चैनल को फॉलो करना ना भूलिएगा। हम हर रोज़ आपके लिए नई नई वीडियो लेके आते हैं जो आपको बहुत इम्पोर्टेंट होती है। हर एक टाइप की रिपेयरिंग होती है हमारी वीडियो में, हर एक टाइप की नॉलेज होती है, जैसे कि और भी प्रकार की वीडियो मैंने बना रखी है, उनमें भी आप जाके देख सकते हैं कि रिपेयरिंग से अलग, मेडिकल से रिलेटेड या किसी भी टाइप की वीडियो आपको हमारे चैनल पे ज़रूर मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों। बाकी वीडियो आने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मैं हूं जुगनू, आप देख रहे हैं मोर ऑफ जीरो। दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल मोर ऑफ जीरो पे। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लिएगा ताकि आने वाली वीडियो का आपको जल्दी से जल्दी नोटिस आ जाए। तो दोस्तों आज की